वह चीज़ें जिसे खांसी में नहीं खाना चाहिए। ऐसे में जब खांसी हो तो ये चीज़ें नहीं खाना चाहिए। अगर आपको सूखी या एलर्जी वाली खांसी हो तो आप केले, टमाटर, पपीते, डार्क चॉकलेट और सिट्रस फ्रूट यानी मौसमी बैगन, पालक, ड्राई फ्रूट्स, मूंगफली, काजू, अखरोट, मुलेठी, संतरा या नींबू न खाएं। खांसी के वक्त आपका गला, श्वास नली इन्फ्लेमेंट हो जाती है। ऐसे ही सेहत से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।